हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आदिल। आप देख रहे हैं मेरा चैनल कंपोजिशन प्रो चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा फैक्ट्स। पहला फैक्ट, चार्ल्स कूपर्स एक ऐसे बंदे थे जिन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था हिकअप्स का। इन्हें 69 साल हिचकियाँ नहीं थी और खुदा की करनी ऐसी हुई थी कि इनके मरने से 1 साल पहले ही इनकी हिचकियाँ ख़त्म हो गई थी, पता नहीं ऑटोमेटिकली। दूसरा फैक्ट बर्फ़ का। इस तरह की स्नो आप सोचते होंगे कि पूरी दुनिया में तकरीबन सारे लोगों ने ही देखी होगी, आधे नहीं तो आधे से ज़्यादा लोगों ने ही देखी होगी। पर दोस्तों, ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि टोटल जिन्होंने देखी हुई है पूरी दुनिया में लोग, उनकी तादाद है सिर्फ और सिर्फ 2/3 पर्सन्स जिन्होंने ये देखी हुई है इस तरह की बर्फ़। तीसरा फैक्ट है यूट्यूब वीडियोस। टोटल अगर आप देखना चाहते हैं जितनी भी यूट्यूब वीडियो हैं सारी देखने में आपको कितना टाइम लगेगा? सिर्फ और सिर्फ 1000 साल लगेंगे। सिर्फ और सिर्फ 1000 साल अगर आप सारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो। इसके बाद चौथा फैक्ट आपकी स्किन का। आपकी स्किन पर इतने माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस टाइम हैं कि अगर सारी दुनिया के लोगों को इकट्ठा किया जाए तो फिर भी वो उनके मुकाबले, उनके जितना उनका नंबर है, अमाउंट है, उनके मुकाबले में नहीं आ सकती। पांचवा फैक्ट, ये जो आप प्यारे से जानवर देख रहे हैं इन्हें आउटर कहते हैं। ये ऐसे जानवर हैं जो एक बहुत ही अजीब सी खूबी के साथ हैं। इनमें इतनी मोहब्बत है कि जब ये सोते हैं तो ये एक दूसरे का हाथ पकड़ कर सोते हैं। रात को जब ये सोते हैं, जब भी सोते हैं। अगर आप मेरी वीडियोस को पसंद किया, इन फैक्ट को आपको अच्छे लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि जब अगली वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन